हेलो नमस्कार दोस्तों, हम लोगने आज स्टार्ट किया है मुंबई ट्रैवल के लिए। और ये भी नई ब्रिज बनी है जो यहाँ से महालक्ष्मी से मरीन ड्राइव निकला है। और ये रहे बगल में इंटीरियर हाउस। और ये लगभग 4 किलोमीटर लंबी है जो समुंदर के अंदर से निकाला गया है रास्ता इनका। ऊपर समुंदर, नीचे टनल है। लगभग 4.2 किलोमीटर ऐसे कुछ दिया हुआ है यहाँ पे। और ये हम लोग निकल रहे हैं अभी मरीन ड्राइव पे। हमने तो शॉर्ट वीडियो बनाया है इसके लिए, काफ़ी लंबा हो जाता। और हम लोग ने अभी निकला है ये मरीन ड्राइव पे हमारी गाड़ी निकलने वाली है अभी।